एक लड़का मोबाइल देख रहा था। एक लड़का मोबाइल देख रहा था और हंस रहा था। लड़का भाई ये क्या देख लिया? समझ रहे हो आप लोग? लड़के ने क्या देख लिया जो इतना हंस हंस रहा था? ठीक है, उसे खांसी आ गई। उसे क्या हुआ? खांसी आ गई। खांसता है और ज़ोर ज़ोर से। फिर मम्मी बोली बेटा क्या हुआ? बोला मम्मी कोई बात नहीं है। ठीक है बेटा क्या हुआ? लड़का नहीं मम्मी ये खांसी नहीं है, ये तो खांसी वाला चुटकुला है जिससे साइड इफ़ेक्ट हो गया। मतलब साइड इफ़ेक्ट हो गया। मम्मी बोली अभी मोबाइल दे इधर, हैं, वरना असली वाली खांसी तेरी चालू कर दूंगी। लड़का डर जाता है। लड़का नहीं मम्मी अब नहीं खांसूंगा, पक्का। खांसी वाला चुटकुला हंसते हंसते हालत ख़राब कर दिया। इसलिए मम्मी उसकी बोली रुक जा अभी तेरे को सुनाती हूँ।